अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं आपका अपना नुमान, आप देख रहे हैं हम नुमान व्लॉग। ये आज एक पार्सल आया था तो अभी इसको पहले ड्रॉप करते हैं फिर चलते हैं आगे। गाइस ये पार्सल मैंने उस घर से ले लिया है, ये पार्सल है। अब चलते हैं, पहले ये पार्सल ड्रॉप करते हैं, उसके बाद बाइक धुलवाते हैं क्योंकि काफ़ी ख़राब हो रही है। क्योंकि बारिश आई हुई थी कराची में, 2 दिन से बारिश थी और 2 दिन मैंने नहीं धुलवाई। चेक करें गाइस कैसे मट्टी मट्टी हो रही है बाइक। चले गाइस बिस्मिल्लाह करते हैं। सोचेंगे तुम्हें प्यार करके नहीं, ये दिल बेकरार करके नहीं। सा कमल तुम हो, खिलता महका सा कमल, हम जो गाए तुम हो वो गजल। पार्सल मैंने दे दिया, अब चलते हैं घर की तरफ। अनीस को लेते हैं फिर चलते हैं बाइक धुलवाते हैं। इस दुकान को दिया पार्सल। गाइस घर में पहुंचे हैं, ये अभी शूज़ उतार के जूता पहनते हैं, उसके बाद अनीस को लेते हैं फिर चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक। चले किधर चलने यार? बाइक सर्विस करवानी है, फिर अभी आ रहे हैं। हाँ चलो। गाइस अनीस को हमने ले लिया, अब चलते हैं बाइक सर्विस करवाने। गाइस हम जा रहे हैं तो देखते हैं, कोई ढूंढते हैं दुकान पहले शॉप सर्विस वाली, उसके बाद फिर चलते हैं। ये एक सर्विस वाली दुकान है गाइस, इधर जाके बाइक धुलवाते हैं। और भाई कितने पैसे हैं बाइक के? ये देखे कवर मैंने उतार दिया गाइस। अभी ये खान भाई पानी मारेगा इसको। गाइस खान भाई तो खुद शर्मा रहा था, लेकिन ये 2 लड़के लगा दिए मेरी बाइक धोने के लिए। ये लड़का ऊपर साबुन लगा रहा है। हाँ लड़के इसमें सर्फ नहीं डाला यार। हाँ इसमें सर्फ क्यों नहीं डाला? हाँ सर्फ क्यों नहीं डाला इसमें? कंजूस। गाइस ये लड़का भी शर्मा रहा है, देख नहीं रहा कैमरे की तरफ। गाइस अभी सर्फ लगा के दूसरी लोकेशन चेंज कर दी, बाइक इधर खड़ा कर दिया। अभी ये सबसे सवाल है पानी हो गया, उसके बाद इसके ऊपर लगाते हैं नारियल में तेल लगाते हैं। गाइस ये बच्चे ने बाइक को सुखा दिया है, तो अभी अनीस को भेजते हैं कि ये नारियल का ऑयल लेके आता है, फिर इसके ऊपर मरवाते हैं नारियल का तेल। चले अनीस लेके आ। हाँ अनीस ले आया, 50 रुपये का ले आया। 50 के ले आया, चल सही है। हाँ खान भाई ये लगा। यार ये खान भाई लगा रहे हैं नारियल का तेल। खान भाई सारे पे लगा। हाँ इससे मैं गाड़ी जाने वाली
बस का खान भाई ख़त्म हो गया। खान भाई कितने पैसे हो गए खान भाई? हाँ 150 रुपये। ये लो खान भाई। माशाल्लाह खान भाई ने अच्छी बाइक धोई है, बिल्कुल क्लीन कर दी है, मट्टी वट्टी उतार दी है, ऑयल भी मार के दी है। और वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट्स कर दें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।